तो अब सोचने वाली बात यह है कि क्या आप एक ग्रीन पावर प्लांट यानी कि एक ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट के जरिए 35 हाइड्रोजन ट्रेन चला सकते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं। तमाम न्यूज चैनलों में आपने ये देखा होगा कि ये इंडिया की एकमात्र ऐसी ट्रेन है जो जीरो कार्बन उत्सर्जन करेगी। लेकिन क्या ये बात सच है? नहीं, बिल्कुल सच नहीं है। इसलिए क्योंकि आप अगर पीआईबी की रिपोर्ट देखते हैं तो पीआईबी की रिपोर्ट में क्लियर मेंशन किया गया है कि इंडिया अभी जो भी हाइड्रोजन यूज करता है वो ग्रे हाइड्रोजन यूज करता है। हालांकि पीआईबी की एक और रिपोर्ट कहती है कि भारत सरकार 2030 तक लगभग 5 मिलियन मीट्रिक टन जो ग्रीन हाइड्रोजन है उसका उत्सर्जन करने वाली है। मतलब अगर 2030 तक की बात की जाए तो ये सपना साकार होते दिख रहा है, क्योंकि उस समय तक हम शायद इतने कैपेबल हो जाए कि हम 35 ट्रेन ग्रीन हाइड्रोजन से चला सके। लेकिन अगर वर्तमान की स्थिति की बात की जाए तो वर्तमान में भारत की वो स्थिति नहीं है कि वो 35 ट्रेन वो भी ग्रीन हाइड्रोजन से चला सके। तो ये आपको मूर्ख बनाया जा रहा है कि ग्रीन हाइड्रोजन से चलाई जाएगी। दोस्तों, हाल ही में आपने एक रिपोर्ट देखी होगी जिसमें आपने देखा होगा कि इंडिया ने पहली हाइड्रोजन ट्रेन बना ली है, जो ना कि बिजली से चलने वाली है और ना ही इसके लिए कोई डीजल इंजन का यूज होने वाला है। तो आखिर ये ट्रेन चलेगी कैसे? तो आइए इस खबर को सिलसिलेवार तरीके से समझते हैं कि आखिर क्या है हाइड्रोजन ट्रेन और कैसे चलने वाली है ये ट्रेन। क्योंकि अगर ना बिजली लगने वाली है और ना डीजल लगने वाली है तो आखिर ये ट्रेन चलेगी कैसे? तो आपको बता दें कि ये जो ट्रेन है वो हाइड्रोजन से चलने वाली है। हालांकि इंडिया पहला ऐसा देश नहीं है जिसने हाइड्रोजन ट्रेन बनाया है। इससे पहले भी बहुत सारे देशों ने हाइड्रोजन ट्रेन बनाया है। अगर बात करें जापान और चाइना की, तो जापान और चाइना ने ही हाइड्रोजन ट्रेन बनाया है जिसकी अधिकतम जो इंजन कैपेसिटी है वो 600 हॉर्स पावर तक की है। तो इंडिया का ये इंजन क्यों चर्चे में है, इसको समझते हैं। इसलिए क्योंकि इंडिया ने जिस ट्रेन को भी बनाया है इसकी जो इंजन कैपेसिटी है वो लगभग 1200 हॉर्स पावर है। मतलब कि आराम से ये 10 डिब्बे को खींचने में सक्षम है। और इसकी जो अधिकतम स्पीड जो तय की गई है भारतीय रेल मंत्रालय के द्वारा, लगभग 70 किलोमीटर प्रति आवर की रफ्तार तय की गई है। तो अब समझते हैं कि इस ट्रेन को कैसे चलाया जाएगा, हाइड्रोजन से ये ट्रेन चलेगी कैसे। और उसके बाद ये भी समझते हैं कि क्या हमारे देश में इतना हाइड्रोजन है कि हम इस ट्रेन को चला सकते हैं। अब समझते हैं कि हाइड्रोजन इंजन काम कैसे करता है। हाइड्रोजन इंजन के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि कंप्रेस्ड हाइड्रोजन को अपने इंजन में डालते हैं और उस कंप्रेस्ड हाइड्रोजन का बाहर के ऑक्सीजन का यूज करके, मतलब जो बाहर की जो एटमॉस्फेयर की हवा है उससे ऑक्सीजन लेते हैं और उस ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को मिला करके हम इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं। उस इलेक्ट्रिसिटी से हमारा जो ट्रेन का जो मोटर है वो रोटेट करता है और जिससे हमारी ट्रेन चलती है। और बदले में उससे निकलता है सिर्फ भाप और पानी। मतलब सीधे शब्दों में अगर समझे तो इस ट्रेन को चलाने का ये फायदा है कि हम जीरो कार्बन का उत्सर्जन करते हैं। मतलब इस ट्रेन से न धुआं निकलने वाली है और न कोई कार्बन का उत्सर्जन होने वाला है। तो इसलिए जो रेल मंत्रालय है या भारत सरकार है इस पर ज्यादा जोर दे रही है। लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि क्या हमारे देश में इस तरह के हाइड्रोजन मौजूद हैं जो जीरो कार्बन एमिशन करें, यानी कि जीरो कार्बन का उत्सर्जन करें। तमाम न्यूज चैनलों में आपने ये देखा होगा कि ये इंडिया की एकमात्र ऐसी ट्रेन है जो जीरो कार्बन उत्सर्जन करेगी। लेकिन क्या ये बात सच है? नहीं, बिल्कुल सच नहीं है। इसलिए क्योंकि आप अगर पीआईबी की रिपोर्ट देखते हैं तो पीआईबी की रिपोर्ट में क्लियर मेंशन किया गया है कि इंडिया अभी जो भी हाइड्रोजन यूज करता है वो ग्रे हाइड्रोजन यूज करता है। और इस ट्रेन को चलाने के लिए ग्रीन हाइड्रोजन का प्रस्ताव रखा गया, मतलब ग्रीन हाइड्रोजन से इस ट्रेन को चलाई जाएगी। तो अब पहले ये समझ लेते हैं कि ग्रे हाइड्रोजन और ग्रीन हाइड्रोजन में अंतर क्या होता है। ग्रे हाइड्रोजन जो है वो नेचुरल गैस को कंप्रेस करके बनाया जाता है। ग्रीन हाइड्रोजन भी जो है वो नेचुरल गैस से ही बनता है। लेकिन दोनों में डिफरेंस ये है कि जब हम ग्रे हाइड्रोजन बनाते हैं तो उसकी लागत कम आती है और उसको बनाने के लिए हम कार्बन का उत्सर्जन करते हैं। मतलब अगर हम ग्रे हाइड्रोजन बनाते हैं तो उससे कहीं ना कहीं हम कार्बन फिर से उत्सर्जित कर रहे हैं। ट्रेन को बनाने का मुख्य उद्देश्य ही कार्बन उत्सर्जन को कम करना है, जीरो करना है, जीरो एमिशन करना है। तो अब समझते हैं कि ये ट्रेन काम कैसे करेगी। क्योंकि अगर ग्रे हाइड्रोजन से हम चलाते हैं तो फिर तो कार्बन का उत्सर्जन होने वाला है। इसको चलाने के लिए भारत सरकार ने जिंद में हाल ही में एक ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट बैठाया है जिसमें ग्रीन हाइड्रोजन बनाए जाएंगे। मतलब साधारण शब्दों में अगर आपको हम समझाएं तो ग्रीन हाइड्रोजन वो हाइड्रोजन होता है जिसमें हम जीरो कार्बन का उत्सर्जन करते हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या एक प्लांट इतना हाइड्रोजन, इतना ग्रीन हाइड्रोजन बना सकता है जिससे ये ट्रेन चले? तो बिल्कुल नहीं। उसकी मैं आपको बता दूं कि उसकी डेली की जो कैपेसिटी है वो लगभग 400 किलो तक ग्रीन हाइड्रोजन बनाने की है। और ये जो ट्रेन है वो जिंद से सोनीपत के बीच चलने वाली है जो लगभग 356 किलोमीटर का डिस्टेंस है। मतलब 400 किलोमीटर हम ग्रीन हाइड्रोजन बना तो रहे हैं डेली का, लेकिन 356 किलोमीटर चलने के लिए वो खपत हो जाएगा। मतलब 400 किलोमीटर रेंज देगी, लगभग 356 किलोमीटर हम उतने में चला सकते हैं। लेकिन आपने देखा होगा तो भारत सरकार ने यह भी कहा है कि हम ऐसी 35 हाइड्रोजन ट्रेन चलाने वाले हैं।
तो अब सोचने वाली बात यह है कि क्या आप एक ग्रीन पावर प्लांट यानी कि एक ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट के जरिए 35 हाइड्रोजन ट्रेन चला सकते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं। यही चीज आपको समझना है, क्योंकि आप लोग तमाम न्यूज चैनल पे ये देख रहे होंगे कि हाइड्रोजन ट्रेन चलने वाली है, हाइड्रोजन ट्रेन चलने वाली है और ग्रीन इससे जीरो कार्बन एमिशन होने वाला है, जीरो कार्बन उत्सर्जन होने वाला है। लेकिन हकीकत कुछ और है। पीआईबी की रिपोर्ट आप देखेंगे तो अभी आपको उसमें क्लियर मेंशन किया गया है कि अभी इंडिया में जो ग्रे हाइड्रोजन है उसकी खपत ज्यादा है, ग्रीन हाइड्रोजन जो बनती है वो बहुत कम बनती है और उसकी लागत भी ज्यादा आती है। आपको बता दें कि ये हाइड्रोजन ट्रेन जो है वो हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज का हिस्सा है और भारत सरकार का जो 2030 तक का लक्ष्य है वो 35 ट्रेन चलाने का है। हालांकि पीआईबी की एक और रिपोर्ट कहती है कि भारत सरकार 2030 तक लगभग 5 मिलियन मीट्रिक टन जो ग्रीन हाइड्रोजन है उसका उत्सर्जन करने वाली है। मतलब अगर 2030 तक की बात की जाए तो ये सपना साकार होते दिख रहा है, क्योंकि उस समय तक हम शायद इतने कैपेबल हो जाए कि हम 35 ट्रेन ग्रीन हाइड्रोजन से चला सके। लेकिन अगर वर्तमान की स्थिति की बात की जाए तो वर्तमान में भारत की वो स्थिति नहीं है कि वो 35 ट्रेन वो भी ग्रीन हाइड्रोजन से चला सके। तो ये आपको मूर्ख बनाया जा रहा है कि ग्रीन हाइड्रोजन से चलाई जाएगी। हाँ, एक ट्रेन चलाने के लिए हमारे पास प्रॉपर व्यवस्था है। जैसे अभी रेलवे मंत्रालय ने सिर्फ एक ट्रेन का प्रस्ताव दिया है, सिर्फ एक हाइड्रोजन ट्रेन चला रही है, तो उसके लिए हमारे पास पर्याप्त मात्रा है ग्रीन हाइड्रोजन की, उससे वो ट्रेन चलाई जा सकती है। हालांकि अगर ट्रेन की संख्या बढ़ती है तो हमारे सामने कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। अब ये जान लेते हैं कि ये जो ट्रेन है हाइड्रोजन ट्रेन, ये इतना खास क्यों है, इतनी चर्चे में क्यों है? क्योंकि ये जो ट्रेन है ये भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन है, जैसा कि मैंने आपको बताया। उसके बाद दूसरी चीज इसमें यह है कि 10 डिब्बे की कैपेसिटी है, मतलब लगभग 2500 यात्री इसमें बैठ सकते हैं। और सबसे मुख्य कारण जो इसका है, इसको चलाने के पीछे जो मेन रीजन है, वो आप ये समझ सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे एरिया हैं, बहुत सारे ऐसे पहाड़ी क्षेत्र हैं जहाँ पे बिजली की जो तार होती है, जो इलेक्ट्रिक जो इंजन होते हैं उनके लिए जो बिजली की जो ओवरहेड वायर बिछाई जाती है वो बिछाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि पहाड़ी एरियो में बहुत दिक्कतें आती हैं। तो उसमें ये बहुत कारगर साबित होने वाली है वो ऐसे एरियो में, क्योंकि ये जो है ये न इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली है और न डीजल से चलने वाली है, ये चलने वाली है हाइड्रोजन से। और हाइड्रोजन जो है वो इजीली आप कंप्रेस्ड हाइड्रोजन का यूज करके इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं और कहीं भी, मतलब किसी भी पहाड़ी एरिया में इस तरह के रास्तों में इस तरह के इंजन का यूज करके हम आराम से यात्रा को सफल कर सकते हैं। और दूसरी मुख्य रीजन जो है इसके पीछे वो ये है कि हमारा जो देश है वो बहुत तेजी से जीरो कार्बन एमिशन, मतलब जीरो कार्बन उत्सर्जन की तरफ आगे बढ़ रहा है। तो उस कड़ी के तहत भी इस ट्रेन को चलाया जा रहा है कि हम कम से कम कार्बन का उत्सर्जन करें, जिससे हमारा जो 2070 तक का जीरो कार्बन एमिशन का जो लक्ष्य है वो हासिल हो सके। तो उस कड़ी में भी इस ट्रेन का मुख्य योगदान नजर आ रहा है। हालांकि आपको हम ये भी बता दें कि जब तक भारत पूर्ण रूप से ग्रीन हाइड्रोजन पर डिपेंड नहीं हो जाता है, पूर्ण रूप से ग्रीन हाइड्रोजन का उपयोग करना प्रारंभ नहीं कर देता है, तब तक ये कर पाना संभव नहीं है। क्योंकि ग्रीन हाइड्रोजन ही एकमात्र ऐसा ऑप्शन है जिससे हम जीरो कार्बन का उत्सर्जन कर सकते हैं। ग्रे हाइड्रोजन या ब्लू हाइड्रोजन का अगर यूज हम करते हैं तो कहीं ना कहीं हम इनडायरेक्ट रूप से कार्बन का उत्सर्जन करेंगे। तो ओवरऑल आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। और जाते जाते आपसे एक क्वेश्चन जरूर रहेगा कि आप कमेंट में ये भी बताइएगा कि जो पहली हाइड्रोजन ट्रेन है वो कहाँ चलाई गई थी और कब चलाई गई थी। मिलते हैं फिर से नई वीडियो में। मैं था उज्जवल आपके साथ, आप देख रहे थे द इनसाइड भारत। नमस्कार।